बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज हम बना रहे हैं ब्यूटीफुल सी ट्वीटी। तो प्लीज़ मेरे साथ रहिएगा। फिर अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अपने ऑल फैमिली मेम्बर से शेयर ज़रूर किया करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर दीजिए। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम मैजिक रिंग लेंगे, 1 चेन लेंगे और 6 सिंगल स्टिच जो है इस मैजिक रिंग में बनाएंगे। 6 सिंगल स्टिच जो है इस मैजिक रिंग में बनाएंगे। सिक्स सिंगल स्टिच जो है वो हम बना चुके हैं। फर्स्ट चेन पे स्लिप स्टिच करेंगे। वन चेन लेंगे और हर चेन में दो दो दफ़ा सिंगल स्टिच बनाएंगे और ये टोटल हमारे पास 12 सिंगल स्टिच जो है वो बन के तैयार होंगे। ये 12 सिंगल स्टिच जो है हम बना चुके हैं। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे, 1 चेन लेंगे और फर्स्ट चेन में 2 सिंगल स्टिच बनाएंगे सेम स्पेस पे और उससे आगे वाली जो चेन है उसमें एक दफ़ा और उससे आगे वाली चेन में 2 दफ़ा। और ये राउंड हमारा इसी तरह कंप्लीट होगा 2 और 1 का। तो ये टोटल हमारे पास जो है 18 सिंगल स्टिच जो है बन के तैयार होंगे। ये राउंड भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे, 1 चेन लेंगे और सेम स्पेस पे 2 सिंगल स्टिच और उससे आगे वाली जो 2 चेन है उनमें एक एक दफ़ा सिंगल स्टिच बनाएंगे और उससे आगे वाली चेन में 2 दफ़ा। और ये राउंड हमारा इसी तरह कंप्लीट होगा और हमारे पास 24 जो है वो सिंगल स्टिच बन के तैयार होंगे। फर्स्ट चेन में हमने 2 दफ़ा लिए, फिर उससे आगे वाली 2 चेन जो है उनमें एक एक दफ़ा और उससे आगे वाली चेन में भी 2 दफ़ा। ये राउंड भी हमारा बन के तैयार हो गया है। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे, 1 चेन लेंगे ये राउंड भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे, 1 चेन लेंगे और सेम स्पेस पे 2 सिंगल स्टिच बनाएंगे और उससे आगे वाली जो 5 चेन है 5 चेन उनमें एक एक दफ़ा सिंगल स्टिच और उससे आगे वाली जो चेन है छठी चेन उसमें 2 दफ़ा। ये राउंड हमारा इसी तरह ही कंप्लीट होगा। हमारे पास 42 जो है वो सिंगल स्टिच बन के तैयार होंगे। ये राउंड भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे,
1 चेन लेंगे और हर चेन में एक एक दफ़ा सिंगल स्टिच बनाते जाएंगे। और ये हमारे जो है, पहले भी हमने 42 सिंगल स्टिच बनाए थे, अब इसके ऊपर भी 42 बना रहे हैं। और ये जो 42 के जो टोटल राउंड है, ये हम 9 जो है वो कंप्लीट करेंगे। एक हम बना चुके हैं, एक हम बना रहे हैं, और इसके बाद जो 7 जो राउंड है वो और कंप्लीट करेंगे। वन चेन लेंगे और 42 सिंगल स्टिच बनाएंगे। ये हमारा तीसरा राउंड जो है वो शुरू हो चुका है। उसके बाद हमारे जो बाकी राउंड है वो 6 रह गए हैं। 6 राउंड जो है वो हम और कंप्लीट करेंगे, यानी कि टोटल हमारे 9 राउंड हो गए 42 के। तो तो चलिए मिलते हैं 9 राउंड कंप्लीट करने के बाद। ये हमारे जो 9 राउंड है वो हम कंप्लीट कर चुके हैं 42 के। ये देखिए मैंने 9 राउंड जो हम कंप्लीट किए हैं सेम। इसके बाद अब हम इनको डिक्रीज करेंगे। 1 चेन ले ली, सेम स्पेस पे एक दफ़ा सिंगल स्टिच, उससे आगे वाली जो 4 चेन है उनमें भी एक एक दफ़ा, और उससे आगे वाली 2 चेन को हम डिक्रीज करेंगे, यानी कि 5 चेन में हम एक एक दफ़ा सिंगल स्टिच बनाएंगे, और उससे आगे वाली जो 2 चेन है उनको हम डिक्रीज करेंगे। ये राउंड हमारा इसी तरह ही कंप्लीट होगा। ये राउंड हम कंप्लीट कर चुके हैं। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे, 1 चेन लेंगे, सेम स्पेस पे एक दफ़ा सिंगल स्टिच, उससे आगे वाली जो 3 चेन है उनमें भी एक दफ़ा, यानी कि 4 सिंगल स्टिच बनाएंगे और 2 को हम डिक्रीज करेंगे। ये राउंड हमारा इसी तरह ही कंप्लीट होगा, 4 सिंगल स्टिच और 2 को हम डिक्रीज करेंगे। ये राउंड भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे, वन चेन लेंगे, ये मैंने इसकी आईज बनानी है, वो मैंने एक जो है कागज लेके या गत्ता लेके उसके मैंने वो आईज की जो शेप है वो बनाई थी। अब मैं इसके साथ इसके ऊपर जो है वो इसको ट्रेस कर रही हूँ ताकि मुझे लगाने में आसानी हो। अब हम आईज बनाएंगे। मैजिक रिंग ली हमने, 1 चेन ली, और 5 जो सिंगल स्टिच है वो इस मैजिक रिंग में बनाएंगे। धागा टाइट करेंगे और धागा जो है वो थोड़ा लंबा रख के हम इसको कट कर लेंगे।
अब हम इसके ऊपर जो फिरोजी कलर है, नीला कलर, वो हम यूज करेंगे। हमने इसके ऊपर 2 सिंगल स्टिच बनाई है एक एक चेन में। दो सिंगल स्टिच, फिर सेम स्पेस पे 2 सिंगल स्टिच, उससे आगे वाली चेन में भी सेम स्पेस पे 2 सिंगल स्टिच, उससे आगे वाली चेन में सिंगल स्टिच। इसी तरह हमने ये राउंड जो है वो हमने कंप्लीट करना है। धागे को कट कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर जो है वाइट कलर लगाएंगे। 3 जो है वो हम सिंगल स्टिच बनाएंगे स्टार्ट में। तो प्लीज़ आज मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं, मुझे फीवर है, फिर भी मैं वीडियो जो है वो बना रही हूँ। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने ऑल फैमिली मेम्बर से शेयर करें। और प्लीज़ कमेंट में अपनी राय का इजहार जो है वो ज़रूर दीजिए। ये हमने एक एक चेन में जो है वो 3 सिंगल स्टिच बनाए थे, वो सेम स्पेस जो यानी कि 1 चेन में हम 3 जो है वो हाफ टीसी बनाएंगे सेम स्पेस पे। उसके बाद दोबारा से हम बनाएंगे सेम स्पेस पे। राउंड जो है हम इसी तरह कंप्लीट करेंगे।
तो प्लीज़ हमने जो आइज़ है वो हमने दिखाई हैं, हमने सिलाई के साथ ही इसके ऊपर जो है वो एडजस्ट की हैं। अब हम दोबारा से जो है 3 सिंगल स्टिच लेंगे, 3 चेन में 3 सिंगल स्टिच और उससे आगे वाले 2 चेन जो है उनको डिक्रीज़ करेंगे। तो प्लीज़ ये हमारा राउंड जो है वो कंप्लीट हो चुका है। फर्स्ट चेन में हम स्लिप स्टिच करेंगे। 1 चेन लेंगे और 2 चेन में एक-एक दफ़ा सिंगल स्टिच बनाएंगे। ये हमारा आगे वाला राउंड है। अब हम कॉटन फिल करेंगे। कॉटन जब हम फिल कर चुके हैं, अब हम 2 चेन में एक-एक दफ़ा जो है सिंगल स्टिच बनाएंगे और आगे वाली 2 चेन को डिक्रीज़ करेंगे। ये राउंड हमारा इसी तरह ही कंप्लीट हो। ये राउंड भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे, 1 चेन लेंगे, 1 सिंगल स्टिच बनाएंगे और आगे वाली चेन को हम डिक्रीज़ करेंगे, यानी कि एक सिंगल स्टिच और एक डिक्रीज़। ये राउंड भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम जितनी भी चेन है हर चेन को डिक्रीज़ करेंगे, दोनों को। ये राउंड हमारा इसी तरह कंप्लीट होगा। धागे को कट कर लेंगे। प्लीज़ अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने ऑल फैमिली मेम्बर से शेयर ज़रूर करें और कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। अब हम 14 चेन लेंगे। अब भी हमारी 2-3 चेन जो है वो और बनेंगी। टोटल हमारी 14 चेन होंगी। 1 चेन को हम स्किप कर देंगे और आगे वाले जो 13 जो है वो हम सिंगल स्टिच बनाएंगे। ये 13 सिंगल स्टिच हम बना चुके हैं। अब जो लास्ट चेन है इसमें हम यानी कि 13 का जो लास्ट है उसी में हम यानी कि 3 सिंगल स्टिच जो है वो इकट्ठे बनाएंगे। एक 13 दो और बनाएंगे सेम स्पेस पे और उसके बाद साइड जो टर्न करेंगे तो दूसरी साइड पे हम इसी तरह बनाएंगे जिस तरह हमने फर्स्ट में बनाया है। ये देखिए हम लास्ट पे आ गए हैं, 13 के लास्ट पे। ये सेम स्पेस पे हम 3 सिंगल स्टिच जो है वो बनाएंगे और स्लिप स्टिच कर लेंगे। अब 1 चेन लेंगे,
आगे वाली जो चेन है उनमें सिंगल स्टिच बनाएंगे। और लास्ट पे जो हमने 3 सिंगल स्टिच एक चेन में लिए थे उनके ऊपर हम दो दो जो है वो सिंगल स्टिच बनाएंगे, एक चेन में दो दो दफ़ा। जिनके 3 चेन होंगे वो 3 चेन में दो दो दफ़ा बनाएंगे, तो हमारे जो है 6 जो सिंगल स्टिच है बन के तैयार होंगे। ये देखिए हम लास्ट पे आ गए हैं। जो 3 चेन थी उनमें अब हम दो दो दफ़ा जो है एक चेन में सिंगल स्टिच बनाएंगे। ये राउंड हमारा इसी तरह कंप्लीट होगा। दूसरी साइड पे भी हम इसी तरह बनाएंगे। और इसके बाद जो लास्ट राउंड है वो हमारा सिंगल स्टिच का होगा, और वो हम हर चेन में एक एक दफ़ा सिंगल स्टिच बनाते जाएंगे। अब हम लिप बनाएंगे, इधर लिप की शेप देंगे। अब मैं इसको ग्लू के साथ प्लीज़ नहीं, इसको मैं जो है एडजस्ट कर रही, मैं इसको सिलाई के साथ ही करूँगी ताकि ये मजबूती से हो और बच्चे इधर उधर घुमाएं भी तो कोई चीज़ जो है वो इसकी उतरे नहीं। अब हम जो पीटी की ऊपर वाली बो है वो बनाएंगे। इसके लिए हम 8 चेन लेंगे, 1 चेन को स्किप करेंगे और 7 सिंगल स्टिच जो है वो बनाएंगे। और ये 7 सिंगल स्टिच के जो टोटल राउंड है वो हमारे 27 होंगे। 27 राउंड जो है वो हम 7 सिंगल स्टिच के साथ जो है वो कंप्लीट करेंगे।
ये हमारे 27 राउंड जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम दोनों साइडों से जो चेन्स है उनको लेके तो अब हम इनके ऊपर सिंगल स्टिच के साथ जो है वो सिलाई कर लेंगे। अब हम बो की जो दरमियान वाली पट्टी है उसको 3 चेन ली है हमने, एक को छोड़ा, 2 सिंगल स्टिच बनाएंगे और ये 2 सिंगल स्टिच हम 1 चेन लेकर बनाते जाएंगे। ये टोटल हमारे जो है वो 8 टाइम जो है हम यानी कि 8 राउंड जो है वो हम इसके कंप्लीट करेंगे। ये 8 राउंड हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हमने इसके साथ इसको सिलाई करना है। तो प्लीज़ मेरे पास ग्लू गन भी है लेकिन ये है कि मुझे वो अच्छी नहीं लगती क्योंकि इससे पहले मैंने जो 2-3 की चेन बनाए थे वो मैंने ग्लू गन के साथ ही इनके सारी चीज़ें जो एडजस्ट की थी तो वो फ़ौरन से ही उतर गई थी दूसरे तीसरे दिन। लेकिन अब मैं इसको हमेशा सिलाई से ही काम करती हूँ ताकि ये मज़बूती से हो। आप लोग भी सिलाई से ही किया करें। ग्लू का काम जो है वो तो आर्जी होता है लेकिन ये जो है ये चाहे आप जिस तरह मर्जी वॉश करें लेकिन इसकी कोई चीज़ भी जो है वो। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट 2 में। ओके, अल्लाह हाफिज़।